मुर्गी ने ऐसा क्या किया कि पूरा गांव खुशी से तालियां बजा रहा था। एक किसान के पास एक बड़ी मुर्गी होती है। एक दिन अचानक बारिश बहुत तेज हो जाती है। करीबी डैम टूट जाता है और पानी जोर से गांव की तरफ आने लगता है। लोग चीखने लगते हैं, सब इधर उधर भागने लगते हैं। मुर्गी फौरन दौड़ती है और एक बहुत बड़ा बोरा रेत का थैला उठा लेती है। सब हैरान रह जाते हैं। मुर्गी पूरे जोर से बोरा उठाकर डैम के सुराख में डाल देती है। पानी रुक जाता है, पूरा गांव बच जाता है। सब तालियां बजाते हैं, किसान खुश होता है, लेकिन मुर्गी चुप रहती है। आहिस्ता आहिस्ता उसकी आंखों से आंसू निकाल आते हैं, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।